दोस्तों आज मैंने एक बनाया हुआ है पीसी कोर i7 वाइट कैबिनेट के साथ। फ्रंट में 3 फैन आरजीबी लगे हुए हैं, साइड में आप देख पा रहे होंगे ऊपर लिक्विड कूलिंग लगी हुई है, फुल आरजीबी और कई सारे आरजीबी फैन लगे हुए हैं। बताना चाहेंगे दोस्तों कि ये कोर i7 मशीन है, 32 GB रैम, 500 GB SSD, 4 TB हार्ड ड्राइव और कोर i7 12700 के प्रोसेसर के साथ इस मशीन को कंप्लीट पीसी बिल्ड किया गया हुआ है। और ये मशीन बनाई गई है वीडियो एडिटिंग के लिए। इस मशीन की परफॉर्मेंस काफी बेहतर है और इस मशीन में वीडियो एडिटिंग करने के बाद 1 घंटे का रेंडर मात्र 6 से 7 मिनट में निकल जाता है। अगर आप भी इस तरीके का मशीन बनवा करके मंगवाना चाहते हैं तो आप मुझे व्हाट्सअप या कॉल कर सकते हैं। आपको नंबर इस वीडियो के स्क्रीन पे दिखाई दे रहा होगा, उस पर कॉल करके मेरे से बात कर सकते हैं और इस मशीन से संबंधित पूरी जानकारी और प्राइस ले सकते हैं।